तो फ्रेंड आज मैं आप लोग को बताने वाला हूं कि कैसे आप अपने Vivo i400 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ा सकते हैं। तो दोस्तों यदि आप Vivo i400 5G फ़ोन यूज़ करते हैं और आपका आवाज़ बहुत ही स्लो हो गया है तो यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं मोनो ऑडियो। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo i400 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों ऐसे ही कुछ इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो में, तो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो वीडियो को स्टार्ट करने के बाद आप लोग को आ जाना है अपने फ़ोन के सेटिंग में। सेटिंग में आ जाने के बाद आप लोग को नीचे साउंड एंड वाइब्रेशन में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को मीडिया वॉल्यूम को फुल कर देना है। इससे भी आपका फ़ोन का आवाज़ बहुत ही बढ़ जाएगा। तो दोस्तों चलिए दूसरा इंपॉर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताता हूँ। उसके लिए आप लोग को आ जाना है शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी में। शॉर्टकट एक्सेसिबिलिटी में आने के बाद आप लोग को नीचे एक्सेसिबिलिटी में आ जाना है। उसके बाद से आप लोग को ऑडियो एडजस्टमेंट में आना है। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं मोनो ऑडियो, यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है। तो यदि आप अपने Vivo i400 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो दोस्तों आपका फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों चलिए तीसरा मोस्ट इम्पोर्टेंट सेटिंग मैं आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद से आप लोग को नीचे आ जाना है सिस्टम मैनेजमेंट में। उसके बाद से आप लोग को डेवलपर ऑप्शन में आ जाना है। डेवलपर ऑप्शन आने के बाद दोस्तों यदि आप अपने Vivo i400 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो दोस्तों यहाँ पर एक सेटिंग देख सकते हैं डिसेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम। यह सेटिंग आपके फ़ोन में ऑफ होता है। तो यदि आप अपने Vivo i400 5G फ़ोन को आवाज़ को बढ़ाना चाहते हैं तो इस सेटिंग को ऑन कर देना है। इस सेटिंग को ऑन कर देंगे तो आपका Vivo i400 5G फ़ोन का आवाज़ 10 गुना बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यही आपको सेटिंग करना है, उसके बाद से आपके Vivo i400 5G फ़ोन का आवाज़ बढ़ जाएगा। तो दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर करें। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। थैंक्स फॉर वॉचिंग।